आज मुझे कुछ ऐसा बनाना था जो एफर्ट कम हो बट प्लेट पे आते ही फुल फैंसी लगे। तो मैंने बना लिया है ये पिस्ताशियो चिकन स्क्यूअर्स राइस बोल यूजिंग अमेरिकन ग्रोन पिस्ताशियोज। लुक हाउ क्रिस्पी दे आर एंड इतने फ्रेश है ना, ऑनेस्टली ऐसे ही स्नैक करने का मन करता है। तो सबसे पहले एक क्विक सा हरियाली मैरिनेट बना लेते हैं। कोरिएंडर, जिंजर गार्लिक, ग्रीन चिली एंड पिस्ता, इसको अच्छे से हम ब्लेंड कर लेंगे। Add this to chicken thigh pieces and now we'll add yogurt, cream and other spices along with some lemon juice. चिकन को इसमें अच्छे से कोट करेंगे और रेस्ट करने देंगे ताकि फ्लेवर्स प्रॉपरली सोक हो जाएं। फिर स्क्यूअर्स लेंगे और चिकन को स्क्यूअर्स पे लगाएंगे और इसे ग्रिल करेंगे till it is juicy and charred. And with this I also made some turmeric rice. Now let's assemble some rice, the chicken skewers along with the salad and some drizzle. और honestly यहाँ पिस्ता सिर्फ गार्निश नहीं है, it becomes the highlight of the dish. तो next time जब कुछ quick but impressive बनाना हो, this bowl is the one.